सब्सक्राइब कीजिए डॉग अल्टीमेट केयर चैनल को और बजाइए घंटे ताकि आपको हर वीडियो मिले सबसे पहले, जो कि बिल्कुल फ्री है। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल डॉग अल्टीमेट केयर में। मेरे पास दोस्तों सुबह से बहुत सारी कॉल और मैसेज आ रहे थे कि उनके डॉग को वोमिट हो रही है और वोमिट के साथ साथ उनके डॉग को खांसी हो रही है और उनको समझ में नहीं आ रहा है वो कर लें क्या। तो दोस्तों इसी को ध्यान में रखते हुए मैंने फटाफट ये वीडियो बनाई और आप लोगों को तो बताना चाहता हूँ। ये वोमिट हो रही है, जो मौसम चेंज हो रहा है एकदम कोल्ड वेदर से हम गर्मी की तरफ जा रहे हैं, इसकी वजह से डॉग में कुत्ता खांसी आ रही है जिसको बोलते हैं टनल कफ। तो दोस्तों आपको डरने के लिए कोई ज़रूरत नहीं है, मैं आपको उसका लक्षण ही बता दूंगा और उसके कारण बता दूंगा और उसका ट्रीटमेंट घर पे कैसे किया जाए बिना किसी मेडिसिन के, सब कुछ बताऊंगा। इससे पहले सबसे पहले दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को शुरू से आखिर तक देखें। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। टनल कफ यानी कि कुत्ता खांसी, इसके मेन कारण क्या है? सबसे मेन कारण है कोल्ड। अपने को अपने कुत्ते को गर्मी के मौसम से सर्दी के मौसम से गर्मी के मौसम में जा रहे हैं तो कुछ घरों में पंखे चलाने स्टार्ट कर दिए जिससे कुत्ते को ठंड लग रही है, उसकी वजह से भी एक कारण ये बन रहा है। ये तो जो हमारे यहाँ पर मौसम में धूल का प्रदूषण का ज़्यादा स्मोक का हो रखा है, इस वजह से भी टनल कफ हो रहा है। और तीसरा कारण है कोई बैक्टीरिया फंगल इन्फेक्शन। तो दोस्तों इसके लिए आपको करना है, सिम्टम क्या है? कुत्ते को हुंटिंग हो रही है, हुंटिंग साउंड आ रहा है, कुत्ता कुछ खा पी नहीं रहा है और हुंटिंग साउंड के साथ वोमिट भी हो रही है, ये इसका मेन कारण है। कुत्ता धांसता रहता है, सारा दिन खांसी करता रहता है। और आपको इसका ट्रीटमेंट करना क्या है दोस्तों? घर पे सबसे पहले आपको शहद ले लेना है और शहद में आपके घर पर लहसुन होगा, लहसुन को आप ले लें और उसको आग में भून लें अच्छी तरह से, जब तक इतना भूनें जब तक वो जलकर उसकी राख के टाइप में बन ना जाए। उस जो राख बनेगी आप उसको अपने शहद में मिक्स कर लें। उस शहद में मिक्स करने के बाद अपने डॉग को दिन में 2 से 3 बार दिन में 1-1 चम्मच खिलाते रहें, जिससे ये आपको करना 3 दिन तक, जिससे उसकी कफिंग बिल्कुल समाप्त हो जाएगी और वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अच्छा दोस्तों, अगर आज आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें और हमारे तरह वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करके हमें बताएं हमारी नेक्स्ट वीडियो किस बारे में हो। तो अच्छा दोस्तों, कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।